Hey, good evening everyone. Welcome to Let's Crack UPSC. My name is Nidhi. So guys, this is going to be another very important session on ecology, environment, current affairs. I would just request you all to please share the session with all your friends so that everybody can come and join the session. And if anybody can tell me if I'm audible and visible to you, all of you properly, so that we can begin with the session. This is my profile on an academy, guys. आप मुझे यहाँ जाके follow कर सकते हैं इस profile पे. The code that I use is NDLive10. That's my referral code. आप इस code का इस्तेमाल कर सकते हैं an academy पर कोई भी subscription लेने के लिए. साथ ही आपको मतलब 10% का discount मिलेगा. साथ ही an academy के जितने भी free features हैं वो भी सब avail कर सकते हैं इस code के through, like special classes, free classes, all those things. These are the telegram channel जहाँ पे आप उससे connect हो सकते हैं for you know, all my class PDFs, all my class information and every detail that you want for any kind of assistance that you want in your preparation, I'll be happy to help each one of you. All right. So let me also share the session. Let everybody come and join and we'll start with the quiz in 1 minute. All right. तो आई होप आप सभी की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी. सभी अपना पूरा ध्यान रख रहे हैं और अपने घर पे सेफली अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं. बच्चों एग्जाम आने वाला है बट आई गेस अभी सबकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही है. यू मस्ट बी डूइंग एब्सोल्युटली फाइन बाय नाउ. कैन एनीवन जस्ट रिप्लाई एंड से हाय और हेलो व्हाटएवर. गिव मी अ रिस्पॉन्स गाइज एनीवन. चलो विदाउट वेस्टिंग गुड इवनिंग. गुड इवनिंग अंजलि. Without wasting time, let's just start with the session. Question number one. So I would, you want me to read the question or you would read the question on your own? Tell me. How would you want me to do it? You want me to read the question for you? Fine, great guys, thank you. Ya aap khud se padhenge question, mujhe bataiye. An explanation main karti hu. Whatever suits you the best. Tell me. Good evening everyone. So shall I read the question for you all? Chalo main. All right, I'll read the question. Pehla question hai, consider the following statement regarding green credit scheme. The question that I'm going to take today are mostly based on current events. Ye adhiktar question current affairs related honge. So ye definitely aapko benefit pahunchayenge aapke exam mein. Let's see how you guys perform. Consider the following statement regarding green credit scheme. Green credit scheme से संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें. The scheme allows forest to be traded as commodity. स्कीम के अंतर्गत इस योजना के अंतर्गत वनों को एक वस्तु के रूप में व्यापार करने की अनुमति देता है. ठीक है. Under the scheme, the forest department to outsource one of its responsibilities of reforesting to the non-government agencies. ठीक है. योजना के तहत वन विभाग को वनीकरण की अपनी जिम्मेदारियों में से एक को गैर सरकारी एजेंसी को आउटसोर्स करना है. मतलब ये आउटसोर्स कर सकते हैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को ना वनीकरण के लिए, फॉरेस्टेशन के लिए. ठीक है. किसी भी नॉन गवर्नमेंट एजेंसी को. ऑलराइट. इट विल इनकरेज प्लांटेशन बाय इंडिविजुअल्स आउटसाइड द ट्रेडिशनल फॉरेस्ट एरिया. और यह पारंपरिक वन क्षेत्र के बाहर व्यक्तियों को वृक्षारोपण करने को प्रोत्साहित करेगा. ठीक है. विच वन ऑफ द आज दिस इज द करेक्ट आंसर बताइए. अच्छा आंसर लिखना है बच्चों नंबर वन एंड देन राइट द आंसर. डू इट दिस वेज. ठीक है. चलिए 30 सेकेंड्स फॉर ईच क्वेश्चन. ऑल राइट. नंबर डाल के करना बच्चों क्वेश्चन को. टू एंड थ्री. वन इज सी. नो. आंसर इज ऑल द अबव आर करेक्ट. वेरी गुड प्राजक्ता. आंसर इज वन इज डी. पहले का आंसर है डी. हाउ. फॉरेस्ट एडवाइजरी कमिटी हैज अप्रूव द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ ग्रीन क्रेडिट स्कीम. ये इसीलिए न्यूज में है कि फॉरेस्ट जो एडवाइजरी कमिटी है
उसने ग्रीन क्रेडिट स्कीम को इम्प्लीमेंट करने के लिए अप्रूवल दे दिया है अपना, इसके की फीचर्स क्या होंगे? इट अलाउज फॉरेस्ट टू बी ट्रेडेड एज कमोडिटी, इसके द्वारा जो फॉरेस्ट है उनको कमोडिटी की तरह ट्रेड किया जा सकता है. इट अलाउज द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट टू आउटसोर्स वन ऑफ इट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ रीफॉरेस्टिंग टू नॉन गवर्नमेंट एजेंसीज, इसके द्वारा जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है वो अपनी जो रीफॉरेस्टेशन की जो काम होता है ना, पेड़ लगाना, वनीकरण करने की जो जिम्मेदारी है, उसको किसी नॉन गवर्नमेंट एजेंसी को दे सकता है. ठीक है, द स्कीम अलाउज एजेंसीज, दे कुड बी प्राइवेट, जो एजेंसीज है वो कौन सी एजेंसीज हो सकती है? दे कैन बी प्राइवेट कंपनीज, दे कैन बी विलेज फॉरेस्ट कम्युनिटीज, कुछ भी हो सकता है. टू आइडेंटिफाई लैंड एंड बिगिन ग्रोइंग प्लांटेशन, मतलब कोई भी थर्ड पार्टी को आप आउटसोर्स कर रहे हो वनीकरण की जिम्मेदारी, केवल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की नहीं है. यही है ग्रीन क्रेडिट, यू कैन अंडरस्टैंड इट बाय दिस नेम ऑल्सो, करेक्ट. आफ्टर 3 years दे वुड बी एलिजिबल टू बी कंसिडर एज कॉम्पेंसेटरी फॉरेस्ट लैंड इफ दे मेट द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट क्राइटेरिया, और 3 साल के बाद उन्हें कॉम्पेंसेटरी फॉरेस्ट लैंड दे दिया जाएगा दर्जा, अगर वो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के क्राइटेरिया को मीट करते हैं तो. एन इंडस्ट्री नीडिंग फॉरेस्ट लैंड कुड देन अप्रोच द एजेंसी एंड पेड फॉर द पार्सल्स ऑफ सच फॉरेस्टेड लैंड एंड दिस वुड देन बी ट्रांसफर टू द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एंड बी रिकॉर्डेड एज फॉरेस्ट लैंड. फिर कोई एजेंसी इसको वापस से ट्रांसफर कर सकती है और ये वापस से ये क्या बन जाएगा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का जाके? फॉरेस्ट लैंड बन जाएगी कोई भी ऐसी जमीन. ठीक है, सच अ स्कीम विल एनकरेज प्लांटेशन बाय इंडिविजुअल आउटसाइड द ट्रेडिशनल फॉरेस्ट एरिया, तो ऑब्वियसली इससे क्या मिलेगा? लोगों को एनकरेजमेंट मिलेगा, प्रोत्साहन मिलेगा फॉरेस्ट से बाहर भी प्लांटेशन करने का. तो दिस वे द स्कीम इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ऑल राइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इज नंबर टू. क्वेश्चन नंबर टू, द ग्रीन वॉल, द ग्रेट ग्रीन वॉल इनिशिएटिव sometimes seen in news aims to restore the degraded land in India, Brazil, Africa, Australia. Green, Great Green Wall Initiative, जो काफी चर्चाओं में है, ये कहां पर सुना गया, किसके भूमि को पुनर्स्थापित करने की बात कर रहा है? All right, so answer is absolutely correct. Answer is C, Africa. So, जो Great Green Wall है, ये symbol है hope का in the face of biggest challenge, desertification को combat करने के लिए. Desertification को combat करने के लिए ये initiative शुरू किया गया था कहाँ? Africa में, 2007 में, in African Union. ठीक है. This game-changing African-led initiative aims to restore Africa's degraded landscape. क्योंकि डिफॉरेस्टेशन, डिजर्टिफिकेशन बहुत ज्यादा हो रहा है, डिजर्टिफिकेशन को कॉम्बैट करने के लिए इसका इस्तेमाल किया गया. कब? ये ध्यान रखिएगा, 2007 में शुरू किया गया. चर्चाओं में क्यों है? क्योंकि भारत में भी इस तरह की बात चल रही है करने की. वंस कंप्लीट द वॉल विल बी द लार्जेस्ट स्ट्रक्चर ऑन द प्लैनेट ऑन 8000 किलोमीटर नेचुरल वंडर ऑफ द वर्ल्ड स्ट्रेचिंग अक्रॉस दिस. दिस इज ठीक है, द सेंटर हमारे यहाँ भारत में भी वी आर प्लानिंग टू क्रिएट सच अ वॉल फ्रॉम नॉर्थ वेस्टर्न ऑन नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट ऑफ द कंट्री. हमारे यहाँ नॉर्थ वेस्ट में वी आर प्लानिंग टू डू दिस. और ये कितनी लंबी होगी? ये होगी 1400 किलोमीटर की वॉल. कहां से कहां होगी? दिल्ली हरियाणा बॉर्डर. तो ये वापस इसलिए चर्चाओं में है, इसलिए दिस इज इंपॉर्टेंट. ठीक है, ऑन द लाइन्स ऑफ ग्रेट ग्रीन रनिंग वॉल थ्रू द विड्थ ऑफ अफ्रीका. चलो क्वेश्चन नंबर 3, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग Green AG project. The Green AG project is funded by the World Bank and it seeks to integrate biodiversity, climate, climate change and sustainable land management objectives and practice into Indian agriculture. Number 2, in India, the Department of Agriculture Cooperation and Farmers Welfare, DAC and FW, is the national executive agency, executing agency in India. The project is implemented in all biodiversity rich areas. Which of the following is incorrect? Hindi mein please aap padhiye bachcho, English mein main padh rahi hu aap logon ke liye. Bataiye third ka answer.
is B. One, this is wrong and this is wrong. This is correct. How? I'll just tell you. The Union Government on July 28, 2020, okay, launched the Green AG project in Mizoram. ये सबसे पहले कहां से शुरू हुआ है? मिजोरम से शुरू हुआ है. टू रिड्यूस एमिशंस फ्रॉम एग्रीकल्चर एंड इंश्योर सस्टेनेबल एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस. ठीक है, मिजोरम इज वन ऑफ द फाइव स्टेट्स. ये पांच स्टेट्स में लागू होगा बच्चों ग्रीन एजी प्रोजेक्ट जो है, वेयर द प्रोजेक्ट विल बी इंप्लीमेंटेड. अदर स्टेट्स इंक्लूड राजस्थान, एमपी, ओडिशा एंड उत्तराखंड. तो आपको पांचों स्टेट्स पता होने चाहिए. यू माइट बी गेटिंग अ क्वेश्चन फ्रॉम हियर. अगर प्रोजेक्ट के बारे में बात करें तो द ग्रीन एजी प्रोजेक्ट इज फंडेड बाय ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी, वाइल द डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर कोऑपरेशन एंड फार्मर्स वेलफेयर इज द नेशनल एग्जीक्यूटिव एजेंसी. तो ये सेकंड स्टेटमेंट है आपकी, दैट वाज करेक्ट. दिस इज व्हाट आई एम टेलिंग यू बटरफ्लाई, लिसन टू मी ना, पहले बच्चे सुन तो लो, है ना. द अदर की प्लेयर्स इन्वॉल्वड इन द इट्स इंप्लीमेंटेशन ऑफ फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, Union Ministry of Environment, Forest and Climate Change. The project seeks to integrate biodiversity, climate change, sustainable land management objectives and practice into Indian agriculture. Kya pucha hai isme? Can you see it here? It is not funded by World Bank. Theek hai? All right. And not in biodiversity rich areas. Correct? Correct? Got it? चलो, वेरी गुड. तो फंडिंग कहां से आ रही है? फंडिंग आ रही है फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन से और यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ, एफएओ भी कर रहा है इसको फंड, है ना, ये सब जगह से फंडिंग हो रही है. क्वेश्चन नंबर 4, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग ग्रीन इंडिया मिशन, GIM. GIM is one of the 8 missions under National Action Plan for Climate Change, NAPCC. It is aimed at protecting, restoring and enhancing India's diminishing forest cover by a combination of adaptation and mitigation measures. It aims to increase forest-based livelihood incomes. Kaun sa statement correct hai isme? Read the question and then write. Then do it. So only, guys, English वाले बच्चे तो पढ़ रहे हैं, हिंदी वाले स्टूडेंट्स आई वुड रिक्वेस्ट यू टू प्लीज रीड द हिंदी का एक्सप्लेनेशन ऑल्सो. फोर इज डी, एब्सोल्यूटली राइट, एब्सोल्यूटली राइट, ऑल द स्टेटमेंट्स आर एब्सोल्यूटली करेक्ट हियर. तो जो ग्रीन इंडिया मिशन है हमारा इज वन ऑफ द 8 मिशंस लॉन्च्ड अंडर द नेशनल एक्शन प्लान ऑन क्लाइमेट चेंज, NAPCC. GIM लॉन्च इन फरवरी 2014 इज एम टू प्रोटेक्टिंग, रिस्टोरिंग एंड एनहांसिंग इंडिया डिमिनिशिंग फॉरेस्ट कवर. जो फॉरेस्ट कवर कम हो रहा है ना, उसको रिस्टोर करना और उसको बढ़ाने के लिए दिया जा कर रहे हैं. एंड रिस्पॉन्डिंग टू क्लाइमेट चेंज बाय अ कॉम्बिनेशन ऑफ अडेप्टेशन एंड मिटिगेशन मेजर्स. ऑब्जेक्टिव्स क्या होंगे इस मिशन के? टू प्रोटेक्ट, रिस्टोर एंड एनहांस इंडियाज फॉलिंग फॉरेस्ट कवर, नंबर वन. टू रिस्पॉन्ड टू क्लाइमेट चेंज थ्रू कॉम्बिनेशन ऑफ अडेप्टेशन एज वेल एज मिटिगेशन मेजर्स. टू इंक्रीज फॉरेस्ट बेस्ड लाइवलीहुड इनकम. जो फॉरेस्ट बेस्ड लाइवलीहुड इनकम है ना, उसको इंक्रीज करना इंपॉर्टेंट है. एनहांस एनुअल कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन. ठीक है, जब ज्यादा फॉरेस्ट होंगे तो कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन ज्यादा होगा बाय 50 to 60 million tons इन ईयर 2020, क्योंकि इसका टारगेट ईयर 2020 था, इस वजह से दिस इज इंपॉर्टेंट. ठीक है, चलो फिफ्थ क्वेश्चन. Basel ban amendment sometimes seen in news is related to, now these most of the questions today that I'll be taking would be focused on the current affairs, guys. Adhiktar question current affairs hai, to ye kafi important questions hai aapke exam perspective se. Theek hai? Banning firecracker that release dangerous toxins, global ban on single use plastic, regulation on banks, global waste dumping prohibition. Basel ban kisse sambandhit hai? Yes, the answer is 5 का आंसर इज डी. वेरी गुड.
So in 1995, Basel Ban Amendment, a global waste dumping prohibition, is related to dumping, waste dumping prohibition. Very good. Has become an international law after Croatia's ratified it on September 6, 2019. So ye kya ban gaya hai? International law ban gaya hai. Theek hai? Croatia became the 97th country to ratify the ban, which was adopted by the parties to the Basel Convention of 1995. So, 2019 September mein hai, toh hum 1.5 saal tak ka current affair maan ke chalte hain, exam mein aa sakta hai aapke. So, that's why it become important. To protect human health and environment against the adverse effect of hazardous waste, according to Basel Action Network, BAN. BAN is a United State-based charity organization. Ye bhi hume dhyan rakhna hai points ko. And is one among the organizations and countries which created the Basel Ban Amendment, hailed as a landmark agreement for global environmental justice. All right, chalo. Question number 6. Which of the following are contributors to nitrogen emission in India? Inme se kaun se nitrogen utsarjan ke liye yogdan karta hai? Kaun kaun se? This is a very easy question. Burning of crop residue, agriculture soils, sewage and fossil fuel burning, poultry industry. So, yes, Mohit and Prajakta and Anjali are saying D, Suman is saying D. Yes, answer is all the above. Ye sare ke sare ek tarah se contribute karte hain nitrogen emission. Theek hai? Answer is D. Isme kuch samjhane ke liye nahi hai. This is a fact. Which of the following are the tiger reserves located in Arunachal Pradesh? Arunachal Pradesh mein se, inme se kaun se, Arunachal Pradesh mein inme se kaun se tiger reserves located hai? पकई, नामेरी, नामधापा, कामला. इजी क्वेश्चन अगेन. फैक्ट इन न्यूज काफी ज्यादा चर्चाओं में है. असम, अरुणाचल प्रदेश के जितने भी टाइगर रिजर्व्स हैं या जितने भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी नेशनल पार्क्स हैं, वी एक्सपेक्टेड टू गेट क्वेश्चंस फ्रॉम देयर. मोहित, अक्षय, सुमन से सी, अक्षय से इज बी. आंसर इज गाइस, 7 का आंसर इज बी. नामेरी टाइगर रिजर्व इज लोकेटेड इन, यस, वेरी गुड, इट इज लोकेटेड इन आसाम. सो नामेरी इज लोकेटेड इन आसाम, रेस्ट ऑल आर इन अरुणाचल प्रदेश. गुड. क्वेश्चन नंबर 8. कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. Today India has 90% of the world's tiger population. आज के टाइम में भारत में 90% आबादी है बाघों की. M strips is a digital India program for smart patrolling of tigers. M strip is used across all national tiger reserves in India. India's percentage share in world's biodiversity is more than its percentage share in world's land mass. ठीक है, कौन सा करेक्ट है बताओ. सो आंसर इज यस सुमन, वेरी गुड, आंसर इज सी. दिस इज रॉन्ग, एब्सोल्यूटली राइट. बाकी तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं. So India is home of the largest tiger habitat in the world. We know this, but it is not 90%. जो question में पूछा गया आपसे, today the country has 70% of the tiger population. तो वहाँ आपसे पूछा है 90%, 90% is wrong. 70% population है. ठीक है. And tally stands at 2967. We have only 2.5% of the world's land mass and 4% fresh rainwater resources.
While 16% of world's human and cattle population reside in our country, still India has 8% of world's biodiversity. हमारा जो land and biodiversity ratio है वो काफी ज्यादा vary है. हमारा जो land ratio है, हम कितने percent land है हमारे पास? 2.5% of land, world land का. लेकिन how much percentage of biodiversity we have? 8%. ठीक है. Recently India latest tiger census was included in the Guinness World Book record for having laid down 25,000 camera traps and having more than 35 million pictures. All were scanned with the aid of artificial intelligence. This was the largest counting size ever taken by any country across the globe. India had taken a vow in 2010, kahan par? St. Petersburg's declaration to double the tiger population. Ye actually St. Petersburg jo aapki declaration hai, ye double karne ki thi. इसमें क्या डिसाइड किया गया था? 2x करेंगे पॉपुलेशन को. ठीक है, बट इट अचीव द टारगेट 4 years इन एडवांस. हमने इसको 2-4 साल पहले ही टारगेट को अचीव कर लिया है. एन एम्बिशियस डिजिटल इंडिया प्रोग्राम फॉर स्मार्ट पेट्रोलिंग प्रोटोकॉल टाइगर्स मॉनिटरिंग सिस्टम फॉर टाइगर इंटेंसिव प्रोटेक्शन एंड इकोलॉजिकल स्टेटस विच इज एम स्ट्रिप्स. तो आपसे अगर एम स्ट्रिप्स पूछा जाएगा तो यू नो द फुल फॉर्म, राइट? Has also been initiated by the government. This has been scaled up to an Android platform and has been extended to all 50 tiger reserves in the country. Now we have more than 50 tiger reserves in the country. We have 52 tiger reserves right now. Chalo. Consider the following statement regarding National Board of Wildlife. National Board for Wildlife is the statutory question number 9. Question number 9. National Board for Wildlife is a statutory organization constituted under Wildlife Protection Act of 1972. Theek hai? It has the power to review all wildlife related matters and approve projects in and around the national parks and sanctuaries. The NBWL is chaired by Union Ministry, Environment Ministry. Kaun sa correct hai? So answer to this question is, guys, 9 ka answer is C. 1 and 2 are correct. This statement is correct. This statement is correct. This is wrong. It is chaired by the Prime Minister. Okay? Yes, very good. It is chaired by the Prime Minister. So agar main National Board for Wildlife ki baat karun, इट इज अ स्टैचुटरी ऑर्गेनाइजेशन. बिल्कुल सही, सैद्धांतिक निकाय है. कॉन्स्टिट्यूटेड अंडर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1972. इसका रोल क्या है? एडवाइजरी है, रिकमेंडेशन करता है, एडवाइस करता है सेंट्रल गवर्नमेंट ऑन फ्रेमिंग पॉलिसीज एंड मेजर्स फॉर कंजर्वेशन ऑफ वाइल्ड लाइफ इन द कंट्री. प्राइमरी फंक्शन क्या है? टू प्रमोट द कंजर्वेशन डेवलपमेंट ऑफ वाइल्ड लाइफ एंड फॉरेस्ट. इट हैज द पावर टू रिव्यू ऑल वाइल्ड लाइफ रिलेटेड मैटर्स एंड अप्रूव प्रोजेक्ट्स इन एंड अराउंड नेशनल पार्क्स एंड सेंचुरीज. No alternation of boundaries in national park and wildlife sanctuary can be done without approval by NBWL. All right. Very, very important point. Chalo, question number 10. In India, fishing cats are mainly found in mangrove forest of Sundarbans, foothills of Himalayas, Western Ghats, all the above. फिशिंग कैट्स हैव बीन इन न्यूज रिसेंटली. तो अभी तक तो हमने सारे क्वेश्चन करंट से रिलेट करके किए हैं. यस, इट इज 10 का आंसर इज डी, ऑल द अबव. फिशिंग कैट सब जगह पाई जाती हैं हमारे देश में, इन सभी जगहों पर. डी, वेटलैंड्स आर द फेवरेट. कहां? मेजरली जहां पे वेटलैंड होगा ना, जहां पे भी वेटलैंड वाला आर्द्र भूमि जहां पर भी होगी ना, वहां पे फिशिंग कैट मिलेंगी. ठीक है. इज द हैबिटेट ऑफ फिशिंग कैट इन इंडिया. फिशिंग कैट्स आर मेनली फाउंड इन द मैंग्रोव फॉरेस्ट ऑफ सुंदरबंस, ऑन द फुटहिल्स ऑफ द हिमालयस, अलोंग गंगा ब्रह्मपुत्र रिवर वैलीज एंड द वेस्टर्न घाट्स. दीज आर द एरियाज ऑफ गुड वेटलैंड इन इंडिया.
क्वेश्चन नंबर 11. कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग इरावदी डॉल्फिन. अब नाउ ये भी काफी ज्यादा चर्चाओं में रहा है बच्चों, ये भी न्यूज में रहा है रिसेंटली, एंड वी कैन एक्सपेक्ट क्वेश्चंस फ्रॉम दीज टॉपिक्स. इरावदी डॉल्फिन्स आर फाउंड इन कोस्टल एरियाज इन साउथ एंड साउथ वेस्ट एशिया. इट लिव्स इन ब्रैकिश वाटर नियर कोस्ट, रिवर माउंथ्स एंड एस्चुरीज. इन इंडिया इरावदी डॉल्फिन्स आर फाउंड इन चिल्का लेक. कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है बताओ. दीज आर ऑल करंट अफेयर क्वेश्चन गाइज, रिवाइज जरूर करना इन क्वेश्चन को, इनकी एक्सप्लेनेशन जरूर देखना. The answer to this question is 11 is D. All of them are correct. ये भी काफी न्यूज में रही है. So Irrawaddy dolphin are found in the coastal areas of South and Southeast Asia. Absolutely right. And in three rivers, the Ayarvadi, Myanmar, Mahakam, Indonesia, Borneo and Mekong River. So you can get questions from Mekong River also. You can expect questions from any of these places. अगर Irrawaddy dolphin के बारे में पढ़ रहे हो तो आपको ये सारे एरियाज, ज्योग्राफिकल एरियाज आपको पता होने चाहिए, इनकी लोकेशन आपको पता होनी चाहिए. ठीक है. ऑल्दो समटाइम्स कॉल्ड इरावदी रिवर डॉल्फिन, इट इज नॉट ट्रू रिवर डॉल्फिन. ये रिवर डॉल्फिन की तरह से कहा जाता है लेकिन ये ट्रू रिवर डॉल्फिन नहीं है, बट एन ओशियनिक डॉल्फिन दैट लिव्स इन ब्रैकिश वाटर नियर कोस्ट, वाटर माउथ एंड एस्चुरीज. तो ये वैसे ओशन डॉल्फिन है. इट हैज एस्टैब्लिश्ड सब पॉपुलेशन इन फ्रेश वाटर रिवर्स इंक्लूडिंग द गैंजेस एंड द मेकोंग as well as Irrawaddy River from which it takes its name. The worldwide population appears to be more than 7,000. ठीक है. Odisha Forest Department officials, wildlife experts and researchers recently cited 146 endangered Irrawaddy dolphins in Chilika Lake, which boast of the highest single lagoon population of the aquatic mammal in the world. So these points are very very important. All right. It is endangered as इसकी कैटेगरी अगर मैं IUCN में बताऊं तो क्या कैटेगरी है. It is endangered in the IUCN red list. So Irrawaddy dolphin आपने समझ लिया, understood. Now you have to understand the places that are associated with it. Number one, number two, you need to know the facts about it. तो आपको गैंजेस पता है, मेकोंग पता है, इसका नाम कहाँ से आता है आपको ये पता होना चाहिए. These are the points that you should know. इसका IUCN status क्या है ये आपको पता होना चाहिए. इंडिया में कहां पे चिलिका लेक, तो चिलिका लेक के आसपास का सारा रीजन आपको पता होना चाहिए. यहां से आप टॉपिक्स कवर करते हो अपनी प्रिपरेशन की. ऑल राइट, चलो क्वेश्चन नंबर 12. विच ऑफ द फॉलोइंग एक्ट्स कम अंडर द परव्यू ऑफ नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल NGT? वाटर प्रिवेंशन एंड कंट्रोल ऑफ पॉपुलेशन एक्ट 1974, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980, पब्लिक लायबिलिटी इंश्योरेंस एक्ट 1991, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट 2002. ये काफी आसान क्वेश्चन है, आपको आना चाहिए क्वेश्चन, काफी आसान क्वेश्चन है. आंसर टू दिस क्वेश्चन, आंसर 12 का आंसर इज गाइस डी. ऑल ऑफ देम, ऑल आर करेक्ट. ठीक है. सो NGT, any person seeking relief and compensation for environmental damage, पर्यावरण संबंधित कोई डैमेज हो या पर्यावरण संबंधित कोई इश्यूज हो, उसके लिए जो भी लॉज हैं, लेजिस्लेशन से कहां पर दिए गए, आर मेंशन्ड इन शेड्यूल 1 ऑफ NGT, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट. ठीक है. 2010 कब का है एक्ट, ये 2010 का. ऑल राइट. स्टेच्यूज ऑफ शेड्यूल 1 आर, इसके अंडर कौन कौन से लेजिस्लेशन आते हैं. वाटर प्रिवेंशन कंट्रोल एक्ट, यस. वाटर प्रिवेंशन कंट्रोल ऑफ पॉल्यूशन सेस एक्ट 1977, यस. वेरी गुड रविंद्र. NGT जैसा या एनवायरमेंटल लेजिस्लेशन के लिए एक एडिशनल बॉडी, इंडिया इज द थर्ड कंट्री टू हैव सच अ बॉडी आफ्टर ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड. वेरी गुड. फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट, एयर प्रिवेंशन कंट्रोल, पॉल्यूशन एक्ट, Environment Pollution Protection Act 1986, Public Liability Insurance Act, Biodiversity, Biological Diversity Act 2002. So you can get question, कई बार बच्चे Public Liability Insurance Act से confused हो जाते हैं कि ये NGT के अंडर कैसे आएगा, because it talks about relief and compensation, environmental damage की वजह से. Got it? चलो. Now, consider the following statements about Coral Biotriangle region. Question number 13.
The Coral Triangle is a marine area located in the western Pacific Ocean. Due to its importance, it is also known as Amazon of the Seas. कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? Write the question number and then write the answer. Yes, the correct. Very good. The answer is 13 is both are correct. ये भी सही है और ये भी सही है. पढ़ लेते हैं इसके बारे में. अगर मैं कोरल ट्राइंगल की बात करूं तो कोरल ट्राइंगल इज अ मरीन एरिया लोकेटेड इन द वेस्टर्न पैसिफिक ओशन. रिमेंबर द लोकेशन हियर. वेरी गुड. इट इंक्लूड द वाटर्स ऑफ इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, पापुआ न्यू गुआना, टिमोर लेस्टे एंड सोलोमन आइलैंड्स. ये जगहें, नाउ यू हैव टू गो बैक एंड चेक देम इन द मैप. बच्चों जो भी जगहें मैं नाम ले रही हूँ, जिन भी द प्लेसेस दैट आई एम मेंशनिंग हियर, गो बैक टू योर एटलस एंड सर्च दीज प्लेसेस. इनके आसपास की जगहों को भी देख लेना, ठीक है? दीज आर इम्पोर्टेंट. ज्योग्राफी में क्वेश्चंस ऐसे ही बनते हैं, इकोलॉजी एनवायरमेंट भी आ जाते हैं. ऑलराइट. नेम्ड फॉर इट्स स्टैगरिंग नंबर ऑफ कोरल्स, नियरली 600 डिफरेंट स्पीशीज ऑफ रीफ बिल्डिंग कोरल्स अलोन. बहुत सारा कोरल यहाँ पे पाया जाता है, इसलिए इसका नाम कोरल ट्राइंगल रखा गया है. द रीजन नर्चर्स 6 ऑफ द वर्ल्ड 7 मरीन टर्टल स्पीशीज. वेरी इंपॉर्टेंट. टर्टल्स भी काफी न्यूज में है, टर्टल भी काफी न्यूज में है ना. लेदर बैक टर्टल इज इन न्यूज, ऑलिव रिडली टर्टल इज इन न्यूज, कोरल ट्राइंगल इज इन न्यूज. तो ये क्वेश्चन यहां से बनते हैं, ठीक है? कितने नर्चर, कितने टर्टल टाइप के टर्टल है यहाँ पे? 6. यू हैव टू रिमेंबर दिस. एंड मोर देन 2000 स्पीशीज ऑफ रीफ फिश, जो कोरल रीफ के फिशेज होती हैं. वन ऑफ द 8 मेजर कोरल रीफ जोन इन द वर्ल्ड. कितने कोरल रीफ जोन्स हैं वर्ल्ड में? देयर 8. 8 में से दिस इज 1. तो टोटल कोरल रीफ जोन कितने हैं? 8. ऑलराइट. कोरल ट्राइंगल इज रिकॉग्नाइज्ड एज ग्लोबल सेंटर फॉर मरीन बायोडायवर्सिटी एंड अ ग्लोबल प्रायोरिटी फॉर कंजर्वेशन. ऑलराइट. नोन एज द अमेजन ऑफ सीज, इट्स बायोलॉजिकल रिसोर्स मेक इट अ ग्लोबल हॉटस्पॉट फॉर मरीन बायोडायवर्सिटी. इट इज सेड टू बी 10 times as biodiverse as Australia's Great Barrier Reef. Very, very important point. Very, very important point. मतलब ये ऑस्ट्रेलिया का जो ग्रेट बैरियर रीफ है उससे 10 गुना ज्यादा बायोडाइवर्स है. इट बिकम्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ऑल राइट. इसीलिए इंपॉर्टेंट भी है ये, इसीलिए इसको अमेजन भी कहा जाता है सी का, बिकॉज ऑफ द काइंड ऑफ बायोडाइवर्सिटी इट हैज. ठीक है, चलो नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर आई गेस 14. Consider the following statements about Great Green Wall Project. Great Green Wall, अभी हमने starting में question किया भी था एक. It is a project to address desertification, land degradation and climate change in Sahel region of Africa. It is led by African Union and aims to grow 8,000 kilometer long and 15 kilometer wide mosaic of trees, grassland and vegetation and plants. कौन सा सही? अगर आपने शुरुआत से क्लास अटेंड की है तो यू नो द आंसर टू दिस क्वेश्चन, क्योंकि ये दोनों चीजें मैं डिस्कस कर चुकी हूं. यस, वेरी गुड. द आंसर इज 14 का सी, बिल्कुल सही. ये हम डिस्कस कर चुके हैं प्रीवियसली, ठीक है? ये हमने डिस्कस किया और ये क्यू न्यूज में आई टोल्ड यू, क्योंकि भारत में नॉर्थ वेस्ट में बनाने की प्लान हो रही है. कहां से कहां तक? 1400 किलोमीटर. कहां से कहां तक? दिल्ली हरियाणा वाले रीजन में. All right, chali. Question number 15. Consider the following about Convention on Biological Diversity. It is a legally binding convention. जो convention है biological diversity पे वो legally binding है. It does not cover genetic resources. ये अनुवांशिक संसाधनों को cover नहीं करता है. Cartagena Protocol on Biosafety is one of its supplementary agreement. दिल्ली टू हरियाणा रीजन. यस, दिल्ली टू हरियाणा रीजन. और कार्टेजिना प्रोटोकॉल जो है बायोसेफ्टी का, इसका ही एक सप्लीमेंट्री एग्रीमेंट है, ठीक है? कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? 15. गुड. So guys, answer to this question is 15 is C. 1 and 3 are correct.
दिस इज रॉन्ग, इट कवर्स ऑल जेनेटिक रिसोर्सेज. यहां लिखा है डज नॉट कवर, इट कवर्स ऑल जेनेटिक रिसोर्सेज. यस, कोई भी नॉर्मली जो भी कन्वेंशन जहां पे लिखा होगा ना, कन्वेंशन वर्ड जहां पर होगा, स्पेशली इकोलॉजी एनवायरमेंट में कन्वेंशन आर जनरली वॉट, दे आर लीगली बाइंडिंग. ठीक है, दे आर मेजरली लीगली बाइंडिंग. ऑल राइट, डोंट गेट कंफ्यूज. यस, इट कवर्स ऑल. कार्टेजियन प्रोटोकॉल इज वन ऑफ इट्स सप्लीमेंट्री एग्रीमेंट, वील जस्ट डिस्कस अबाउट इट. So CBD is a legally binding convention recognized for the first time that the conservation of biological diversity is a common concern for human kind. CBD pehla aisa convention tha jo legally binding tha, jisne recognize kiya ki bhaiya jo bhi aapki jaiv vividhata hai usko hame conserve karna zaruri hai, sanrakshit karna zaruri hai, aur ye sabhi ke liye common concern hai for the entire human kind. It is an integral part of development process. The convention was opened for signature at the Earth Summit in Rio de Janeiro, 5th June 1992, and entered into a force on 29th December 1993. ये years याद रखना बच्चों. देखो, ecology environment जो है ना आपका, ये एक ऐसा subject है जहां से आपको जो question पूछे जाएंगे ना, they would be concept based, ठीक, they would be fact based, ठीक, and they would be current based. तो आपको ये तीनों सेक्शन पे काम करना होता है. कॉन्सेप्ट पे भी काम करना पड़ेगा, फैक्ट्स पे भी काम करना पड़ेगा, करंट पे भी काम करना पड़ेगा. तो यू कैन नॉट रन अवे फ्रॉम द फैक्ट कि अरे हम इयर्स नहीं याद रखेंगे. यू विल गेट क्वेश्चन फ्रॉम द इयर्स आल्सो, कौन से साल का है, कैसे है, यू हैव टू अंडरस्टैंड द फैक्ट्स. ठीक है, द अग्रीमेंट कवर्स ऑल द इकोसिस्टम स्पीशीज एंड जेनेटिक रिसोर्सेज, आई टोल्ड यू. थर्ड स्टेटमेंट इज करेक्ट. व्हाट डज द थर्ड स्टेटमेंट से, इट हैज टू सप्लीमेंट्री एग्रीमेंट्स. Now CBD के दो सप्लीमेंट्री एग्रीमेंट्स हैं, वन इज कार्टेजिना प्रोटोकॉल एंड द अदर वन इज नगोया प्रोटोकॉल. कार्टेजिना प्रोटोकॉल किससे रिलेटेड है, बायोसेफ्टी टू कन्वेंशन ऑफ बायोलॉजिकल डाइवर्सिटीज इंटरनेशनल ट्रीटी गवर्निंग द मूवमेंट ऑफ लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स, LMO, जो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स होते हैं ना, उससे संबंधित है. ठीक है, ऑल राइट. कब अडॉप्ट हुआ था, 29th January 2000 को अडॉप्ट किया एज अ सप्लीमेंट्री एग्रीमेंट टू CBD एंड एंटर इनटू फोर्स इन 11th September 2003. चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन. रिसेंटली टू वेटलैंड्स हैव बीन डिक्लेयर्ड एज द रामसर साइट्स, विच ऑफ विच कबरताल वेटलैंड इज लोकेटेड इन उत्तराखंड, यूपी, बिहार, तमिलनाडु. अभी हाल में दो वेटलैंड को रिकॉग्नाइज किया गया है, कहां कहां पर लोकेटेड. कबरताल इज लोकेटेड वेयर, सिक्सटीन. यस, इट इज बिहार. द अदर वन इज इन उत्तराखंड. वेरी गुड. So Kabartal is in Bihar. Begusarai district was recognized as the wetland of international importance, the first such wetland in the state under Ramsar Convention. So ye Bihar ka pehla wetland hai. Kaun se district mein hai? Begusarai district mein hai. Beside Kabartal, Asan wetland of Uttarakhand has also been included in Ramsar site. Theek hai? 2020 mein India designated 10 more wetlands as Ramsar site, taking the total number from 27 to 37. With two more, the number has become 39, which is the highest in South Asia. तो अभी प्रेजेंट में कितने वेटलैंड हैं, हो सकता है ये स्टेटमेंट में आपसे यही पूछ ले. तो 2020 में सबसे ज्यादा 10 वेटलैंड एड किए गए हैं और 2021 में दो और एड कर दिए. तो वी हैव टोटल नंबर ऑफ 39 वेटलैंड, जो कि हाइएस्ट नंबर है इन साउथ एशिया. ऑल राइट, क्वेश्चन नंबर 17. Recently, which of the following has become the first state or UT to launch Carbon Watch, a mobile application to assess the carbon footprint of an individual? Karnataka, Madhya Pradesh, Chandigarh, Delhi. Again, easy question.
क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर बताइए. आंसर इज सी, चंडीगढ़. चंडीगढ़ में लॉन्च किया गया है अभी रिसेंटली, हाल ही में न्यूज में था. वेरी गुड. ठीक है, और ये क्या करेगा, ये एक्चुअली असेस करेगा कि आप कितना यूज कर रहे हो, आप कितना कार्बन एमिशन आपका हो रहा है, ये भी बताएगा. और साथ में ये भी बताएगा कि नेशनल एवरेज क्या है और वर्ल्ड एवरेज क्या है कार्बन फुटप्रिंट. व्हाट इज कार्बन फुटप्रिंट, कितना कार्बन एमिट आप करते हो अपनी डेली एक्टिविटीज में, विद योर ब्रीदिंग, विद योर कंजम्पशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, विद योर कंजम्पशन ऑफ फ्यूल, फॉसिल फ्यूल, आप कितनी ट्रेवल कर रहे हो, एंड ऑल दीज थिंग्स. ठीक है, तो ये आपका बताएगा, प्लस आपके नेशनल एवरेज बताएगा कितना है और आपका उसके कंपैरिजन में कितना है. ऑल्सो इट विल टेल द वर्ल्ड एवरेज. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 18. कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट अबाउट इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी. इट इज एन इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन दैट सपोर्ट्स कंट्रीज इन देयर ट्रांजिशन टू अ सस्टेनेबल एनर्जी. IRENA इज द IRENA Yes, is the first international organization to focus exclusively on the issue of renewable energies. IRENA is an official UN observer. Kaun sa statement correct? True. Yes. Guys, don't forget to like the session also. Also keep liking the session. Very good. 18 is D. All of them are correct. Absolutely correct. So the International Renewable Energy Agency, IRENA, is an intergovernmental organization mandated to facilitate cooperation, advance knowledge, and promote the adoption and sustainable use of renewable energy. It is the first international organization to focus exclusively on renewable energy. ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको याद रखना. ये पहला ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो रिन्यूएबल एनर्जी पे फोकस कर रहा है एक्सक्लूसिवली. द एम ऑफ न्यू एजेंसी इज टू क्लोज थ्रू आउट द वर्ल्ड द गैप बिटवीन द इनॉर्मस पोटेंशियल ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी एंड द करंट रिलेटिव लो मार्केट शेयर इन एनर्जी कंजम्पशन. ठीक है, इट वॉज फाउंडेड इन 2009 एंड इट स्टैट्यूट एंटर्ड इनटू फोर्स फ्रॉम 2010. द एजेंसी इज हेडक्वार्टर्ड इन आबू धाबी. हेडक्वार्टर कहां पे, आबू धाबी में, ये भी आपको पता होना चाहिए. इट इज एन ऑफिशियल यूएन ऑब्जर्वर. ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर 19. कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स अबाउट मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड. मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड के बारे में बताना है. इट इज अ रजिस्टर ऑफ वेटलैंड साइट ऑन द लिस्ट ऑफ वेटलैंड इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस. It is maintained by as a part of Ramsar list. Currently, Chilika Lake and Kevala Dev actually national park from India is listed under it. कौन सा सही statement है? हाँ, कुछ सरल प्रश्न भी होंगे ना बेटा, हर तरह के प्रश्न होंगे, सरल भी होंगे और टफ भी होंगे. Yes, the answer is A. 19th का आंसर A है, बिल्कुल सही. चिलिका लेक और पहले था इस कन्वेंशन के अंडर, लेकिन अब नहीं. पहले ये आता था मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड में, लेकिन अब इस ये निकाल दिया गया. ठीक है, हटा दिया गया. तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है. करंटली टू वेटलैंड ऑफ इंडिया आर इन मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड, केवला देव एंड लोकटक मणिपुर. चिलिका वॉज placed in the record but was later removed from it. ठीक है, yes. Question number 20. Consider the following statement about Sundarban Delta. It is the only mangrove forest inhabited by tigers. It is both Ramsar and World Heritage Site. कौन सा statement correct है बताना है. Answer is both are correct. Absolutely right. Answer is C.
ये इकलौता मैंग्रोव फॉरेस्ट है, नहीं तो टाइगर्स तो अलग अलग जगह पे मिलते हैं ना, बट दिस इज द ओनली टाइगर मैंग्रोव फॉरेस्ट जहां पे सुंदरबन, जहां पे टाइगर मिलता है, ठीक है। द सुंदरबन इज द मैंग्रोव एरिया इन द डेल्टा फॉर्म बाय द कॉन्फ्लुएंस ऑफ गंजेस एंड ब्रह्मपुत्र एंड मेघना रिवर्स इन द बे ऑफ बंगाल। इट इज स्प्रेड ओवर इंडिया एंड बांग्लादेश एंड इज द ओनली मैंग्रोव फॉरेस्ट इन द वर्ल्ड। बेटा करंट अफेयर्स रिलेटेड क्वेश्चंस करा रही हूँ ना राजा, तो मैं हर तरह के क्वेश्चंस करा रही हूँ। आपने शुरुआत से क्लास नहीं अटेंड की है, बिगनिंग में कठिन प्रश्न भी थे, ठीक है। नो दैट इज नॉट हाउ इट वर्क्स, दैट इज नॉट हाउ इट वर्क्स, ठीक है। इट इज अ यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट इंस्क्राइब्ड इन 1987 एंड इट हैज बीन डेजिग्नेटेड एज रामसर साइट सिंस 2019। ऑलराइट, it is considered as world network of biosphere reserve marine biosphere from 1989 also, yes। chali question number 21, global environment outlook is published by IPCC, world bank, UNEP, UNDP। go for shankara, yes it is the best। And I've completed the Shankar IAS on other YouTube channel. So answer is absolutely right. It is UNE. C. Global Environment Outlook is a series of reports on the environment issued periodically by UNEP, United Nations Environment Program. The GEO project was initiated in response to the environmental reporting requirement of UN Agenda 21. And to a UNEP Governing Council decision of May 1995, which requested the production of new comprehensive global state of environment report. Chalo. Question number 22. Consider the following statement. Usage of diclofenac for treatment of domestic animal was the major cause of decrease of vulture population in India. Diclofenac ka istemal gharelu pashuon ke ilaaj mein karne के पीछे एक रीजन रहा है कि वल्चर पॉपुलेशन जो है, गिद्धों की जो आबादी हमारे देश में कम हुई है। रेड हेडेड वल्चर्स ऑन क्रिटिकली एंडेंजर्ड लिस्ट ऑफ IUCN बट नॉट लिस्टेड अंडर शेड्यूल वन ऑफ द वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1970। तो जो लाल सिर वाला वल्चर है या गिद्ध है, रेड हेडेड वल्चर है, वो IUCN में तो एंडेंजर्ड है लेकिन भारत के WPA में उसका नाम नहीं है। कौन सा करेक्ट है? शेड्यूल वन में प्रोटेक्शन नहीं मिलती है उसको। Very good. The answer is 22. Answer is A. It is protected. The statement is wrong. It is protected under WPA 1972. Schedule 1 मतलब utmost protection. Utmost protection मिला. ठीक है? Yes. पहला statement तो बिल्कुल ठीक है. Diclofenac. Why घरेलू पशुओं में डाइक्लोफेनिक की वजह से क्या दिक्कत है बेटा? घरेलू पशु बिकॉज दीज वल्चर्स फीड ऑन दीज कैटल, तो जब वो डाइक्लोफेनिक तो दिया जा रहा है कैटल को, लेकिन जब ये वल्चर उस पर फीड करते हैं उनके डेड रिमेन्स पे, तो क्या होता है? दे डाई, क्योंकि डाइक्लोफेनिक वर्क एज अ पॉइजन फॉर वल्चर्स, ठीक है। विच ऑफ द फॉलोइंग आर माइग्रेटरी बर्ड्स टू इंडिया? साइबेरियन क्रेन, अमर फैल्कन, बार हेडेड गूज, ग्रेट व्हाइट पेलिकन। कौन सी माइग्रेटरी बर्ड्स है जो भारत में आती है? क्वेश्चन नंबर 23, इजी क्वेश्चन। यस, द आंसर इज डी, ऑल ऑफ देम, ऑल द बर्ड्स माइग्रेट। माइग्रेटरी बर्ड्स आर सीजनल गेस्ट, जो बहुत ठंड होती है ना जब, तो वो इंडिया की तरफ आ जाती हैं। बर्ड्स फ्रॉम 29 कंट्रीज फ्लाई टू इंडिया एवरी ईयर। द कंट्री विटनेसेस इनकमिंग ऑफ लार्ज फ्लॉक्स ड्यूरिंग सेप्टेम्बर अक्टूबर। तो बहुत ठंडा होता है साइबेरियन रीजन में और इस तरफ जहाँ पे भी ठंडी जगह होती है ना बहुत ज्यादा, वहां से। माइग्रेटरी बर्ड स्पीशीज आर नोन टू बी इंडिकेटर्स ऑफ फ्लाईवे रीजन एज दे कैन दे यूज डिफरेंट बायोम्स एंड हैबिटेट्स एंड फेस डिफरेंट प्रेशर्स अलोंग द माइग्रेशन रूट। ओके ओके रविंद्र, क्वेश्चन नंबर 24 गाइस।
One trillion tree initiative has been launched by which of the following organization in bid to restore biodiversity and help fight climate change? One trillion tree initiative किसके द्वारा शुरू किया गया? UNEP, World Bank, UNFCCC, WEF. So yes, answer is D, WEF, World Economic Forum. Exam में आपको हो सकता है लिख के ना आए, आपको ध्यान रखना है क्या है, ठीक है? आपको शॉर्ट फॉर्म्स पता होने चाहिए. नो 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 नो. ओके रविंद्र, इट्स WEF has launched a global initiative to grow, restore and conserve number one trillion trees around the world in a bid to restore biodiversity and help fight climate change. The 1 trillion organization project aims to unite governments, NGOs, businesses, individuals in mass scale nature restoration. ठीक है? 26 25 25. Consider the statement about South Asia Wildlife Enforcement Network, SAWEN. SAWEN is an intergovernmental wildlife law enforcement support body under SAARC. Its secretariat is in New Delhi. It promotes regional cooperation to combat wildlife crime in South Asia. कौन सा सही है? You need to know all the short forms. SAWEN, उस पर SAWEN पूछ लें आपसे, और ये लिखिए ना South Asia Wildlife Enforcement Network, है ना? एग्जाम में ऐसा करते हैं. The answer to this question is no. The answer is B. Only third statement is correct. तो ये जो आपका SAWEN network is an intergovernmental wildlife law enforcement support body of South Asian countries. Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, India, Maldives, Nepal, Pakistan and Sri Lanka, not SAARC. और इसका हेड सेक्रेटरीट कहां पर है? काठमांडू, नेपाल में, not in New Delhi. ठीक है, ये ध्यान रखना है. SAWEN was officially launched in January 2011, Paro, Bhutan. Bhutan में लॉन्च किया गया था. It promotes regional cooperation to combat wildlife crime in South Asia. All right, it focuses on policy harmonization, institutional capacity strengthening through knowledge and intelligence sharing, collaboration with regional and international partners to enhance wildlife law enforcement in the member countries. So third statement is correct. Yes, very good. Question number 26. Which of the following places has potential of for geothermal energy in India? Puga Valley, Jalgaon in Maharashtra, Barkeshwar in West Bengal, Tatapani in Chhattisgarh. बच्चों लाइक भी करते रहो सेशन को ना, टू डोंट फॉरगेट टू लाइक दी सेशन ऑल्सो. ट्वेंटी सिक्स इज सी, आंसर इज सी. 1, 3 and 4 महाराष्ट्र में नहीं है. ठीक है, जो जियोथर्मल जनरेशन रेफर्स टू हार्नेसिंग ऑफ जियोथर्मल एनर्जी और वास्ट रिजर्वॉयर ऑफ heat stored in earth's inner core. Below the earth's crust there is a layer of hot and molten rock called magma. Ye hame pata hai. No, it's C. Heat is continually produced there mostly from the decay of natural radioactive materials such as uranium and potassium. Bharat mein kahan kahan par hai? Very very important. Maharashtra mein Jalgaon and Unnai mein hai. Theek hai, Maharashtra mein kahan par hai? Jalgaon and Unnai. So it is Tatapani, छत्तीसगढ़, पूगा वैली जम्मू कश्मीर, मणिकरण हिमाचल, सूरज कुंड झारखंड,
कैम्बे ग्रैबन गुजरात, जलगांव नहीं महाराष्ट्र, छुमाटल इन जम्मू कश्मीर, ये जगह याद रखना। ओ ओके, क्वेश्चन नंबर 27, प्रोबेबली दिस इज गोइंग टू बी द लास्ट क्वेश्चन। आई सेड लेट्स सी, रिसेंटली द टर्म सीलम एंड इन्फ्यूजर वॉज इन न्यूज विद रेफरेंस टू सुनामी अर्ली वार्निंग सिस्टम, बॉर्डर मैनेजमेंट, एलिफेंट सेंसस, एयर क्वालिटी फोरकास्टिंग। क्वेश्चन नंबर 27 is very good, Mohit. Answer is D, air quality forecasting. कहां से लॉन्च किया गया? मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज इज कॉन्स्टेंटली स्ट्राइविंग टू इम्प्रूव द एयर क्वालिटी अर्ली वार्निंग सिस्टम बाय इनकॉर्पोरेटिंग वेरियस चेंजेस इन एयर क्वालिटी फॉरेस्ट मॉडल्स सच एज इम्प्रूव्ड एमिशन ऑफ इन्वेंशंस इन्वेंट्रीज, लैंड यूज, लैंड कवर। तो बेसिक किससे रिलेटेड हुआ ये आपका? एयर क्वालिटी, ठीक है डी। चलो दैट्स ऑल फॉर टुडे गाइस, बट बिफोर वी मूव ऑन फर्दर, if you are willing to go for subscription and you want to go for iconic subscription, you can what will you get? Question aata hai na bhai, kya milega? Hum iconic le le, hame kya fayda hoga? Iconic mein milega aapko personal mentor, aur agar aap use karte ho mera code ndlife10, to I will be helping you in your preparation through and through. Study planner milega, study material, expert guidelines, test analysis aapko yahan milte, plus ke sare benefits aapko yahan mil jate hain, जैसे कि लाइव क्लासेस, वीकली टेस्ट, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज, अनलिमिटेड एक्सेस अक्रॉस द प्लेटफॉर्म। मतलब अगर आपने सब्सक्रिप्शन ले लिया है तो लाइव रिकॉर्डेड सेशंस आप कभी भी देख सकते हो, कहीं से भी देख सकते हो, कितनी बार भी देख सकते हो, ठीक है। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए प्लस का और आइकॉनिक का आपको यूज करना होगा मेरा मैजिकल कोड। व्हाट इज माय मैजिकल कोड? माय मैजिकल कोड इज NDLIVE10। इस कोड के साथ ना केवल आपको मिलेगा डिस्काउंट, बट ऑल्सो यू विल गेट माय गाइडेंस एंड सपोर्ट थ्रू आउट योर प्रिपरेशन एंड यू विल बिकम अ पार्ट ऑफ माय स्क्वाड विच इज एनडी स्क्वाड। ऑप्शनल के लिए भी आप मेरा कोड यूज कर सकते हैं बच्चों। हर संडे को अनअकैडमी लेकर आता है आपके लिए कॉम्बैट। कॉम्बैट में Combat is not just a scholarship test. ये केवल scholarship के लिए नहीं है। This test is, this combat is for your self-assessment. जब आप बहुत सारे बच्चों के साथ compete करते हो तो आपको पता लगता है अपनी performance के बारे में, आप कैसा perform कर रहे हो, आपकी ranking कैसी है, and all these things. करना क्या है? This is free test. करना क्या है? आपको सिर्फ मेरा code use करना है और आप इसको avail कर सकते हो. Top rankers get scholarship benefits also. तो सोने पे सुहागा। बैचेस आज से शुरू हो गए हैं, 1 year और 2 year बैचेस। तो दैट इज इट फ्रॉम माई साइड गाइज, होप टू सी यू सून इफ यू लाइक द सेशन। एंड ऑल्सो यू कैन सजेस्ट मी इन द कॉमेंट सेक्शन वॉट ऑल टॉपिक्स यू वॉन्ट मी टू कवर फॉर MCQ और कौन से MCQs आप चाहोगे कि मैं करूँ, ठीक है। टेक केयर एवरीवन। सो आई लीव यू विद माई टेलीग्राम चैनल, आप मुझे यहाँ पे फॉलो कर सकते हो फॉर ऑल माई क्लास PDFs एंड अपडेट्स। यहाँ पे आपको सारी PDFs और सारी अपडेट्स मिल जाएंगी मेरी क्लास की इस टेलीग्राम चैनल पर। ये मेरा प्रोफाइल है। व्हाट इज माय कोड? माय कोड इज NDLIVE10। लीव इन द कमेंट सेक्शन व्हाट ऑल टॉपिक्स यू वांट मी टू डू, ठीक है। ऑल राइट, चलिए। ऑल राइट गाइस, थैंक यू सो मच एवरीवन, स्टे सेफ, टेक केयर, स्टे होम, थैंक यू सो मच।